नमस्कार, कीरंड्स कीचन में आपका बहुत पहुत ज्वागत है, आज हम चुकंदर और काजर का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी जोज बनाएंगे, इसमें फाइबर, विटामिन ए, बीटा के रोटीन भरपोर मात्रा में पाया जाता है, जो की इसकीन को हेल्दी बनाता है, आँखों की रोशनी को भी तेज करता है, वेट लॉस में भी फाइदे मंद है, तो आईए इस आसान से हेल्दी जूस को बनाना शुरू करते हैं, गाजर और चुकंदर का जूस बनाने के लिए मैंने दो गाजर ली है और एक मीडियम साइज का चुकंदर, दोनों को छील कर धो कर और उसके टुकडे कट करके रखे हैं, आधा नीबू है, थोड़ा सा सूखे पोधिना है, उसका मैंने पाउडर बना कर रखा है हाद से मसल कर इसके बदले अगर आपके पास फ्रेश मिंट ट्लिव्स हो तो आप उसे डाल सकते हैं और काला नमक, सबसे पहले में गाजर और चुकंदर, दोनों को मिक्सी के ग्राइंडिंग जार में डाल कर एक ग्लास पानी डाल कर अच्छे से उसे पीस लोगी, कि मैंने मिक्सी के अच्छार में अच्छे से इसे पीस लिए, अब देख सकते हैं कि कितना बढ़िया हमारा, इसका मिक्स बन कर तयार हुआ है, अब हम एक छनी में डाल कर इसे अच्छे से चमस्य दबा दबा कर इसका पूरा रस अलग से निचोड लेंगे, हमने छनी से रस को बहुत अच्छ अब बना सकते हैं, तो यह बिल्कुल हम फेकेंगे नहीं, क्योंकि बहुत अच्छी चीज है, अब हमारा यह जूस त्यार है, इसमें हम बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल लेंगे, काला नमक, और मैं इसमें थोड़ा सा सूखा पूधिना का पौडर डाल रही हूं, इससे इ अधा मनिलिया है, उसका इसमें रस निकाल देंगे, इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे, यह जूस बहुत फाइदेमन्द होता है, इससे खुन की कमीट दूर होती है, बहुत सारी बिमारियां दूर होती है, जैसे कि कोई हार्ट पेशेंट है, बीपी जिसका हाई है, और नाखुन के लिए अच्छा है, बालों के लिए अच्छा है, तो इसके तो जितने हम फाइदे बताएं, उतने ही कम है, बहुत जादा हिल्दी जूस बनकर तयार हुआ है, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लिया है, अब इसे हम ग्लास में लिकाल देंगे, इसका कलर भी बहुत स सुन्दर दिख रहा है देखिए दो काचल और एक मीडियम साइज के चुकंतर में हमारा दो ग्लास जूस बनकर त्यार हो गया है देखिए फ्रेंड्स हमारा जूस कितना सुन्दर दिख रहा है बहुत ही जादा टेस्टी बना है आप भी इस हेल्दी जूस को अपने घर पर बनाईए परिवार में सभी को पिलाईए और रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स जरूर कीजिएगा और मेरी चेटल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल बिना भूलें आपसे फिर मुलाकात होगी एसे ही एक नई रेसिपी के साथ थेंक्यू